हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू माय चैनल। आज मैं आपको स्पेशल काढ़ा बना के दिखा रही हूँ। अगर आप मेरे चैनल पहली बार आए हैं तो लाइक करना और सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो आइए मैं आपको बताती हूँ कैसे बनाते काढ़ा हैं बनाने काढ़ा। के लिए हमें चाहिए काली मिर्च, लौंग, दालचीनी, तेज पत्ता, एक बड़ी इलायची, अदरक कुचा हुआ और नींबू। तो आइए मैं इसे दिखाती हूँ कैसे बनाते हैं काढ़ा। सॉसपेन में मैंने 1 गिलास पानी लिया है। अब इसमें मैं सारा जो भी मैंने ये हर्ब्स रखा है वो सब डालूँगी। तेज पत्ता, अदरक, दालचीनी, काली मिर्च, लौंग और एक बड़ी इलायची। और इसे हम 5 मिनट तक उबालेंगे। इसे हमें बॉईल करके 1 कप करना है। देख रहे हैं आप, ये कैसे बॉईल आ रहा है। इसे तब तक बॉईल करना है जब तक ये 1 कप ना हो जाए। इसमें मैं 2 चम्मच चीनी ऐड करूँगी। चीनी मैं इसलिए ऐड कर रही हूँ क्योंकि काढ़ा पीने में कड़वा होता है और चीनी ऐड करने से थोड़ा टेस्ट आएगा। काढ़ा हमारा बन के तैयार है। अब मैं इसमें नींबू का रस डालूंगी और इसे गर्मा गर्म पीऊँगी। ये सर्दी और खांसी में बहुत ही लाभदायक होता है। अगर आपके घर में किसी को भी सर्दी और खांसी हो तो ये काढ़ा दिन में 1 बार ज़रूर दें। और हमारे चैनल को देखने के लिए थैंक यू।